अरे वाह दोस्तों, ये देखो रेड कलर का मिनी ट्रैक्टर है और इसके अंदर हम एनिमल के लिए खाना लेके जा रहे हैं। चलो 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 चलते हैं। ये देखो मैंने लोडिंग कर ली है इसके अंदर। अब इसे आगे लेके चलते हैं। ये देखो कमाल का चलता है ये ट्रैक्टर। चलो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत मजा आने वाला है। चलो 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 जोर लगाओ, बहुत बढ़िया। चलो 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 आगे। ये देखो, ओहो बढ़िया चल रहा है ट्रैक्टर। ये देखो कितने सारे एनिमल हैं। चलो ये खा लेंगे, देखो आप। अरे आराम से खाना। अरे नहीं नहीं आपस में, चलो ठीक से। चलो बहुत बढ़िया। और देखो अब हम दूसरे वाले ट्रैक्टर के अंदर कुछ लोडिंग कराते हैं। ये देखो एनिमल के लिए। चलो देखो कितने सारे देखो पत्ते हैं। और देखो इसको भी हमें लोडिंग करानी है। ये देखो चलो इसको भर लेते हैं, उसके बाद इसे लेके चलते हैं। बहुत बढ़िया। चलो चलो ये देखो मैंने इसे रख लिया है। अब इसे लेके आगे चलते हैं, इसे एनिमल खाएंगे। ये देखो इस वाले ट्रैक्टर में, अरे वाह इस ट्रैक्टर के पहिए चारों बहुत बड़े बड़े हैं। और देखो ट्रॉली भी बहुत अच्छी है। चलो इसे लेके चलो, बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो। ओहो बहुत मजा आने वाला है दोस्तों। चलो आगे तक। ये देखो आगे चलो। ये देखो आ गए हम एनिमल के पास। ये देखो एनिमल है, अब ये आराम से खा लेंगे। चलो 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 बहुत अच्छे। चलो इसे मैंने निकाल दिया है देखो ट्रॉली को। अब इसे लेके फिर से आगे चलते हैं। ये देखो, ओहो बहुत बढ़िया। चलो ये एनिमल भूखे थे इसलिए हम इन्हें खाने के लिए लेके आए इनके लिए। अब इसे ट्रॉली को लेके आगे चलते हैं। ओह नो ये देखो, अरे इस ट्रैक्टर का पहिया तो निकल गया है। अरे क्या हुआ। चलो हम इसे लगाने की कोशिश करते हैं दोस्तों, उसके बाद हम इसे दोबारा लेके चलेंगे, लोडिंग करेंगे। एनिमल अभी भूखे हैं और आज के गेम में बहुत मज़ा आने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अरे चलो मैं इसे साइड में कर देता हूँ, अब इसे बाद में संभालेंगे। देखो रेड कलर का ट्रैक्टर लोडिंग करेगा अब। चलो रेड कलर के ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। ओहो ये तो बहुत प्यारा ट्रैक्टर है। वाह ये देखो, ये तो काफ़ी पावरफुल है। चलो इसके अंदर रख लेते हैं हम। ये 2-3 बारी में जाएगा। ये काफ़ी सामान है और एनिमल के खाने के लिए काफ़ी ठीक है। और इसे एनिमल आराम से खा लेंगे। चलो एनिमल हमारे भूखे हैं, चलो लेके चलते हैं एनिमल के पास। बहुत बढ़िया। चलो जोर लगाओ, बहुत बढ़िया। चलो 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 एनिमल के पास। ये देखो आगे चल रहा है ट्रैक्टर। अरे वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो। ये देखो, ओहो बहुत बढ़िया। चलो लेके चलो इसे, बहुत अच्छे। ये देखो, अरे नहीं ट्रैक्टर मत खाओ, पत्ते खाओ। ये देखो ट्रैक्टर क्यों खा रहे हो एनिमल। चलो ठीक से खाओ और पेट भर के खाओ। हाँ ऐसे ही खा लो। चलो मैं एनिमल के लिए देखो लेके आ गया हूँ, बहुत अच्छे सारा सामान लेके आ गया हूँ। चलो आगे लेके चलते हैं फिर से। अभी ट्रैक्टर के अंदर और भी सामान लोड कराना है। ये देखो, अरे नहीं ट्रैक्टर को मत खा लेना तुम। चलो अरे ट्रैक्टर को बचाओ। चलो अरे एनिमल इतने भूखे हैं कि ट्रैक्टर पे भी हमला कर रहे हैं। चलो इसे आगे लेके चलते हैं। ये देखो मैं लेके आ गया हूँ। अरे ट्रैक्टर ये उछल क्यों रहा है। अरे नहीं चलो ये ट्रैक्टर शायद जाने से मना कर रहा है। चलो लेकिन कोई बात नहीं, हम एनिमल के लिए फिर भी लेके चलते हैं। अरे ट्रॉली कैसे निकल गई। चलो आगे लेके चलते हैं। ये देखो और भी पत्ते बचे हैं। चलो इसको अब लोड करा लेते हैं, उसके बाद एनिमल के पास जाएंगे। ये देखो कितना प्यारा गेम है दोस्तों और अच्छा लग रहा है। चलो बहुत अच्छे। देखो कितने सारे हैं। चलो अब फिर से लेके चलो। चलो जोर लगाओ। चलो भूखे एनिमल के पास। अरे ये देखो 2 पत्ते तो यहाँ पे गिर गए हैं। अरे कैसे गिर गए हैं। चलो इन्हें भी उठा के रख लो। बहुत बढ़िया। चलो आगे लेके चलते हैं। ओहो वाह ये ट्रैक्टर काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, रेड कलर का है। चलो इसे लेके फिर से आगे चलते हैं। ओहो ये देखो फिर से आ गए हैं। अरे अब के मत खाना ट्रैक्टर को, ये देखो पत्ते ही खाना। चलो पत्ते खा लो। ये देखो बहुत सारे हैं। अब वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। चलो चलो चलो। ये देखो सारे एनिमल भूखे थे, हमने इन्हें खाना खिला दिया है और इन्हें खाना खिला के हमें बहुत अच्छा लग रहा है। चलो ट्रैक्टर को फिर से लेके आगे चलो। ओहो चलो इस ट्रैक्टर को संभाल लेते हैं दोस्तों। इस ट्रैक्टर का पहिया निकल गया था। चलो इस ट्रैक्टर के पहिए को लगा देता हूँ मैं। ये देखो ये ऐसे लग जाएगा और थोड़ा सा हम प्रेस करेंगे अंदर को तो ये लग जाएगा और ट्रैक्टर हमारा ठीक हो जाएगा। ये देखो इस ट्रैक्टर के चारों पहिए बहुत बड़े हैं और काफ़ी दमदार भी हैं। चलो आज के गेम में बड़ा मज़ा आया। आज के गेम में इतना ही, बहुत बढ़िया।